दोस्तों एफसीआई के फॉर्म आप लोगों ने भरा होगा। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, इसमें स्टेनो की जगह निकली थी पिछले कुछ ही महीने पहले। तो इसमें जो एग्ज़ाम हुआ था, इसका एग्ज़ाम जो है इसका हो चुका है और कुछ लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाना है। तो उसकी से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन आया हुआ है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें जिससे आप तक सही और सटीक इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों तक भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उन्होंने भी ये फॉर्म भरा हो तो उन तक ये नोटिफिकेशन जो है पहुंच जाए। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो अभी पिछले कुछ ही महीनों पहले ये हुआ था, इसकी भर्ती अभी 3-4 महीने पहले निकली थी। तो इसका रिटन एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ गया था और जिन लोगों ने रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया था उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाना था। तो उसी से रिलेटेड ये नोटिफिकेशन है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्टेनो ग्रेड सेकंड का जो टाइपिंग टेस्ट है वो अलग अलग जोन का अलग अलग दिन होगा। तो ये सारे जोन्स के जो टेस्ट हैं ये अगस्त के लास्ट वीक में ही होंगे, इसी महीने के लास्ट में। देखिए ईस्ट जोन से अगर आपने फॉर्म डाला है तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 31 अगस्त को होगा। वेन्यू यहाँ पर दे रखा है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। और अगर आपने वेस्ट जोन से डाला है तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो 27 अगस्त को होगा। और नॉर्थ ईस्ट से डाला अगर आपने तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट है ये 30 को होगा। और अगर आपने साउथ जोन से डाला है तो आपका 31 अगस्त को होगा। और डाला है तो उसका जो टाइपिंग टेस्ट है उसकी डेट भी बहुत जल्दी अनाउंस कर दी जाएगी। देखें यहाँ पर लिखा है शैल बी अनाउंस सून। तो अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि जो वेन्यू है कि आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए कहाँ पर और किस दिन कितने बजे पहुँचना है, तो आप लोगों को आसानी रहेगी। और आप लोग चाहें तो ऑफिशियल जाकर भी इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें देखिए यहाँ पर लिखा है द कॉल लेटर फॉर द स्किल टेस्ट ऑफ टाइपिस्ट एंड स्टेनो ग्रेड सेकंड इंडिकेट डेट टाइम वेन्यू फॉर ईच कैंडिडेट टू बी प्रेड इन फेस सेकंड एग्जाम फॉर दिस पोस्ट कैन बी डाउनलोडेड फ्रॉम एफसीआई वेबसाइट। तो इसका जो एडमिट कार्ड है टाइपिंग टेस्ट का, इसका जो एडमिट कार्ड है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं एफसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पे। देखिए यहाँ पर दे रखे www.fci.government.in। तो इस वेबसाइट पर जाकर आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा आपको ज्वाइनिंग मिलने में, क्योंकि ये एफसीआई सही विभाग है और उसमें किसी भी ज्वाइनिंग में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अभी आपका एग्ज़ाम कुछ ही महीने पहले हुआ था और आपका टाइपिंग के लिए भी नोटिफिकेशन आ जल्दी टाइपिंग टेस्ट भी हो जाएगा और उसका रिज़ल्ट भी 1 महीने के अंदर आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों तक भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी ये नोटिफिकेशन उनके पास पहुंच सके।